अरे मम्मी आप मुझे छोड़ के क्यों चले गए? अरे भग जाओ यहाँ से, ये मेरा इलाका है। अरे पापा उठो उठो, क्या हुआ आपको? अरे ये तो वही लड़का है जिसने मेरी मदद की थी। जब मेरे पापा ने मुझे घर से निकाला तो मेरे पास कुछ नहीं था और किसी ने मेरी हेल्प नहीं की। जब मैं बारिश में भीग रहा था तभी एक लड़का आया और उसने मुझे काफी परेशान किया और वहाँ से भाग गया। इसके बाद ये छोटा बच्चा आया तो इसने मुझे खाने के लिए बर्गर दिया। चलो मेरी बारी है, अब मैं इसकी मदद करता हूँ। चलो मैं अपना दिल निकाल कर इसकी मम्मी को जिंदा कर देता हूँ। तब तक आप वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब कर देना। चलो मैंने अपना काम कर दिया, अब मैं भगवान के पास जा रहा हूँ।